जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखें जी आपको चेक कराते हैं जी अंडे। सुबह सुबह अंडे, ये दूसरा अंडा उठा रहा हूँ मैं। तो मैंने कहा जब उठाने ही हैं तो आप लोगों को चेक करा दें जी। माशाल्लाह हमारे पास बहुत अच्छी क्वांटिटी के अंदर अंडे शुरू हो चुके हैं। और ये लें जी, ये अंडा हमने उठा लिया और जी ये हम इसको करते हैं पास और पानी शानी जनाब इसको डाल देते हैं। और ये माशाल्लाह जी चेक करें। लो भाई यार, इसको ना फेंका करो डब्बी को, ये लड़ते बहुत हैं बस। लें जी, ये जी माशाल्लाह सेटिंग इनकी हो गई है। अब इनको दाना शाना डालते हैं हमने सुबह उठते ही। ये देखें जी एस्ट्रोलॉप का अंडा लिया और ये देखें जी लोमन, ये लोमन का फिर अंडा माशाल्लाह पड़ा हुआ है और अंडा इसका भी उठाते हैं और आपको चेक कराते हैं जी सुबह सुबह। ये देखें जी, ये चेक करें, ये देखें 2 अंडे ये हो गए हैं, एक लोमन का पड़ा हुआ है इसके अंदर। 2 अंडे शंडे उठाते हैं फिर आपको दिखाते हैं जी, दाने भी डाल दें इनको। लें जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी, दाना पानी कर दिया हमने। ये देखें जी दाना पानी सारी माशाल्लाह। लें जी, हाँ जी चेक करें जी, ये माशाल्लाह कबूतरों को चेक करें, सब डर रहे हैं जी। खाने का टाइम है, इनको हम डिस्टर्ब नहीं करते, हमने फैसला कर लिया है। चलो भाई, और ये लें ये पट्टे भी खा रहे हैं हमारे। और ये लोमन जी, लोमन भाई कैसे हैं आप? खाएं यार, आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहे हम लोग, आप खाना खाएं। और ये हमारे एस्ट्रोलॉप भी चेक कराते हैं आपको माशाल्लाह। ये ले जी एस्ट्रोलॉप चेक करें आप, और ज़बरदस्त बेहतरीन है जी माशाल्लाह। ये चेक करें जी, बहुत आला जी, बहुत आला। और ये माशाल्लाह अंडे सेट हो गया है जोड़ा ये माशाल्लाह, खुश है केज के अंदर। तो ये केज हमने इसके नाम कर दिया अपना। हम सोच रहे थे पहले चेंज करेंगे, लेकिन अब हम सोच रहे हैं चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसी में रहने देते हैं जी इनको। और ये जी हमारी शामू क्या कहते हैं, आपने कब अंडा देना है जी? हैं, कुरीस पूरी नहीं हुई आपकी? कुरीस पूरी हो चुकी है, थोड़ी बहुत रहती है, तो जल्दी जल्दी कुरीस पूरी करें जी, अंडे दें हमें बेहतरीन। और आप अकेली फिर रही हो हैं? चलो खा लो खा लो खा लो खा लो, चलो खाओ। हाँ जी, आपका क्या सीन है भाई? आप लोगों का क्या सीन है? क्यों लड़ते रहते हो आप हर वक्त? चलो खाओ पियो। और ये जी, ये माशाल्लाह चेक करें जी, हमारे राजा महाराजा खा रहे हैं और बेहतरीन जी बेहतरीन माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये जी ये सूरत हाल थी सारी, तो हमने सोचा जी आपको चेक करा दें, सारा ओवरऑल व्यू दे दें। तो जी ओवरऑल हमने आपको व्यू दिया और अंडे दिखा दें जी। अंडे हमें 3 आए हैं अभी तक, 3 अंडे तो देखें जी, ये बने हुए 3 अंडे रिसीव हो चुके हैं हमें। और इंशाल्लाह अजीज़ लोमन तो अंडे दे रही है हमें माशाल्लाह। लोमन के अंडे कुछ हम लगाएंगे इंक्यूबेटर के अंदर और चेक करेंगे, इंक्यूबेटर में भी लगाएंगे। और मैं सोच रहा हूँ इनमें से कोई मुर्गी कुड़क हो गई ना, तो कुड़क मुर्गी के नीचे भी हम ये रखेंगे, कुछ एक्सपेरिमेंट करेंगे कि क्या रिज़ल्ट निकलता है ओवरऑल। और फिर आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा कि क्या रिज़ल्ट निकलता है, आया बच्चे आते हैं कि नहीं आते। अंडा लेकिन छोटा है अभी ना, अंडा छोटा है, मे भी शायद दूसरी फीमेल ने दिया हो। अंडे का साइज़ बड़ा होगा आहिस्ता आहिस्ता, नहीं पुरानी फीमेल नहीं दिया, थोड़ा सा पिछले अंडे से बड़ा है, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा साइज़ इसका ना। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता अंडे का साइज़ इनका बढ़ेगा और माशाल्लाह बेहतरीन है। 2 मुर्गियाँ रखी हैं मैंने, सिर्फ 2 मुर्गियाँ रखी हैं। और केज के अंदर लोग पूछते हैं, केज के अंदर रखी हैं जी 2 मुर्गियाँ। ये देखें केज कहाँ है मेरा, केज एंड वाला है। अच्छा यहाँ मैं बल्ब ना जलाऊँ ना तो इधर केज के अंदर रोशनी नहीं आती, मैं आपको चेक कराता हूँ जी। ये देखें, अच्छा इस केज के अंदर जनाब रोशनी, अगर ये बल्ब ना हो ना तो रोशनी नहीं होगी। तो मैं जी ऐसी रखी हुई है और माशाल्लाह बिल्कुल आपके सामने अंडे आ रहे हैं मुझे। सुबह मैं एक टाइम इनको फीड डालता हूँ और बाकी इनको बाजरा शाजरा ये वो इस तरह की चीज़ें, कोई रोटी छोटी जो बड़ा होता है, जो XYZ होता है, वो चीज़ें डाल के इनको दे दी जाती हैं। और माशाल्लाह खाते पीते भरपूर है, आपका जानवर खाना पीना चाहिए। तो ये देखें जी, अब रोटी छोटी भिगो के रखी है, ये ले अब ये रोटी हो जाएगी नरम। ये देख रहे हैं, ये शाम को उनको डाल देंगे, बेहतरीन ये खाएंगे। और एक टाइम पे फीड चलेगी और एक टाइम पे चलेगी। और अंडा अंडा आहा आहा अंडा देखें जी,
क्या बात। ये अंडा आएगा आपको जी, ये अंडा आपको मिलेगा लोमन का, लोमन ब्राउन का अंडा, इतना डार्क कलर का। तो देखिए मुंह में पानी आ गया जी। अंडा का अंडा तो बेहतरीन ज़बरदस्त क्वालिटी का आपको घर से मिले और फुल प्रोटीन के साथ, तो क्या ही बात है ये। तो मेरा मशवरा तो यही है कि जी आप लोग नहीं रख सकते तो चिक्स चिक्स लेके थोड़े से बड़े कर लें, जल्दी बड़ी हो जाती है। 4 साढ़े 4 महीने में, 2-2.5 महीने का चूज़ा ले लीजिएगा, सस्ता मिलेगा, 1-2 महीने के अंदर तैयार हो जाएगा। अच्छा इम्यूनिटी भी अच्छी है, मैंने इसका ये नोट किया है कि इन बर्ड्स की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है। और माशाल्लाह ये देखें कोई पर्दा शर्दा नहीं मैंने लगाया हुआ फ़िलहाल तो बेहतरीन ये चीज़ है। अच्छा एक चीज़ है, ये मैं अपने शामों को डालता हूँ, ये होता है मनक्का। अब ये देख रहे हैं ना, ये है मनक्का, तो ये मैं डाल देता हूँ इनको ना। ये देखें 20 का पैकेट है, 50 का भी आता है ये। तो ये इतने सारे इसमें से निकलते हैं, तो ये कि हीटअप रहता है बर्ड हमारा ना, बर्ड जो है हीट से भरपूर रहता है। तो ये भी कोशिश किया करें कि आप लोग ना मनक्का डाल दें, एवियन की कैप्सूल दे दें, कोई गर्म दे दें, मछली का सर जो होता है उसका बना के यखनी सूप वूप उसका पानी निकाल के वो पिला दें इनको। तो सर्दी आने वाली है तो कोई पर्दे शर्दे की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन एहतियातन आप पर्दे लगा लें तो बेहतर है। लेकिन आप नहीं लगा रहे तो आप बेहतरीन इस तरह भी इनको दे सकते हैं आराम से। माशाल्लाह आपके बर्ड हेल्दी भी रहेंगे, एक्टिव भी रहेंगे और माशाल्लाह खाएंगे पिएंगे भी खूब। तो इसके साथ दें जी इजाज़त, हमें बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपना दुआओं में याद रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें जनाब, सब्सक्रिप्शन बहुत ज़रूरी है। तो इसके साथ दें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़ जी।